मीलो बंदर और जोया ज़ेब्रा। मीलो एक शरारती बंदर था जिसे अपने किले जैसे टैबलेट पर वीडियो गेम्स खेलना बहुत पसंद था। जोया एक होशियार ज़ेब्रा थी जिसे रंग बिरंगी तस्वीरें बनाना और पेंटिंग करना बहुत पसंद था। एक दिन उनके स्कूल में जंगल टैलेंट शो का ऐलान हुआ। जोया ने कहा, मैं जंगल की एक बड़ी पेंटिंग बनाऊंगी। मीलो ने कहा, मुझे नहीं पता मैं क्या करूं, मैं तो बस गेम्स खेलता हूं। जोया ने मुस्कुरा कर कहा, तो फिर तुम एक गेम ही बना लो, सबको अपना आइडिया दिखाओ। मीलो हैरान हो गया, क्या मैं वाकई ऐसा कर सकता हूं? जोया ने इसकी मदद की। इसने जानवरों की तस्वीरें बनाई और मीलो ने उन तस्वीरों को अपने टैबलेट में एक मजेदार जंगल गेम में बदल दिया। इस गेम में कूदते मेंढक, नाचते शेर और उड़ते तोते थे। शो का दिन आया। जोया ने अपनी खूबसूरत पेंटिंग दिखाई, सबने दाद दी। फिर मीलो ने अपना गेम दिखाया और सबको खेलने दिया। जंगल के सारे जानवर तालियां बजाने लगे। टीचर ने कहा, जोया ने अपने दिल के रंग दिखाए और मीलो ने अपने आइडियाज। दोनों बहुत खास हैं। मीलो खुश होकर बोला, शुक्रिया जोया, टीम वर्क से सब कुछ आसान हो गया।